खांसी में कौन सा योगासन करें? सबसे पहले है कुंभक। आंतरिक कुंभक में नासिका से वायु अंदर की ओर खींचें और जितनी देर तक सांस रोक कर रख सकते हैं रोकें, फिर धीरे धीरे छोड़ें। बाह्य कुंभक में वायु बाहर की ओर छोड़नी है और जितनी देर तक सांस रोकना चाहे रोकें, फिर धीरे धीरे खींच लें। रेचक में श्वास छोड़ने की प्रक्रिया जो है उसे रेचक बोलते हैं और शव आसन में नीचे लेटकर बॉडी लूज करके अपनी ब्रीदिंग पे फोकस करना होता है। थैंक यू।